अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं आपका मोहम्मद इकबाल। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल मल्टी टेक्नीशियन चैनल को इतना पसंद करने के लिए। आज हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं। ये केबल के अंदर जो साथ में बूस्टर लगते हैं, जो केबल लगाने के दौरान ना, अगर जहाँ पे केबल के चैनल वीक हो जाएं या साफ़ नहीं आए, क्लियर नहीं आए, तो उस जगह पे ये बूस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, ये बूस्टर है हमारे पास, 1 इन है, 4 आउट है इसके। ये देख सकते हैं आप, 1 इन 4 आउट है, यानी कि इसके ऊपर 4 टीवी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट ये बूस्टर आते हैं। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है कि इसकी पावर का मसला है, और दूसरा इसकी प्रॉब्लम आ रही है कि कभी ये चैनल क्लियर होते हैं, कभी नहीं क्लियर होते। ठीक है, अभी इंशाल्लाह इसको ओपन करके चेक करते हैं कि इसकी प्रॉब्लम क्या है, और इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। इंशाल्लाह ये बूस्टर आपको कंप्लीट करके चेक करेंगे। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी, हमने ये इसका कवर ओपन कर लिया है। ठीक है, अभी आपको एक चीज़ चेक कराते हैं। एक तो ये बटन, ठीक है, ये बटन इसका ख़राब हो चुका है, पावर ऑन ऑफ का। ठीक है, और कुछ जगह पे ये लूजिंग हो चुकी है, जहाँ पे ये वायरें जो है ना, ये शॉर्टिंग इसकी जो है ना निकल चुकी है इधर से। इस जगह से भी 3 जगह से निकल चुकी है, जिसकी वजह से ये देख सकते हैं आप, ये देखें, ये देखें। इंशाल्लाह इसको शोल्डिंग करके, ये बटन का भी मसला हल करके इंशाल्लाह आपको चेक कराते हैं ये बूस्टर। जी, हम सभी जगह पे इसको पहले तो शोल्डिंग कर देते हैं। अच्छे तरीके से इसको शोल्डिंग करके जी, ये हमारा बूस्टर कंप्लीट हो चुका है। ये देख सकते हैं आपको, ये शोल्डिंग सभी जगह पे हो गई। अभी इसकी पावर लगा कर चेक करते हैं। ये देख रहे हैं आपको, ये लाइट इसकी नज़र आ रही है। अभी ये बूस्टर हमारा 100% ओके है। ठीक है, ये केबल में हम लगाते हैं ये बूस्टर, जिसकी वजह से वो पॉइंट काम नहीं कर रहे थे, इनपुट आउटपुट। वो शोल्डिंग जो है ना उसकी निकल चुकी थी, क्योंकि वो पिन वगैरह वो टाइट करते हैं ना, तो वो लूजिंग हो जाती है फिर। ठीक है, अभी ये बिल्कुल 100% ओके है। ठीक है, ये इसका कवर है। आपको आज की वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।